ये ले। ये नहीं, मैं ये लूंगी, बहुत गर्मी है। मजा आ गया। पूरी भी गई। रुक, मैं अभी आई। अरे कहाँ जा रही है? चल भाई चल, ट्रेन आने वाली है, आजा। ओ इतने सारे चिप्स खाएगी, बीमार हो जाएगी। क्यों? अब हम घूमने जा रहे हैं, अब हम खा ही सकते हैं। ये क्या, ग्रीन वाले कहाँ गए? वो तो कब के खत्म हो गए, रेड वाले खाऊंगी। ले तू भी ले ले। हाँ ला दे। ओ ट्रेन आ गई। हाँ सच में आ गई। पैकेट लेके भाग गया मेरा। यार बाद में ले लियो, पहले ट्रेन में चढ़ते हैं, आजा। आई इससे तो बाद में बदला लूंगी, तब तक लिए चैनल सब्सक्राइब कर लो।